चलिए टेरेरियम बनाते हैं, और वो भी आसपास की ही चीज़ों से। सबसे पहले तो ग्लास जार में कुछ पत्थर चून कर डाल दीजिए, फिर रेत और फिर मिट्टी। आपको अपने आसपास ही बड़े ही खूबसूरत पौधे दिख जाएंगे। बस उन्हें कलेक्ट करिए और ग्लास जार में डालिए। साथ ही कुछ पत्थर, कुछ सूखी टहनियाँ सुंदरता के लिए, और अंत में डाल दीजिए पानी की कुछ बूंदें। लीजिए, आपका टेरेरियम तैयार है।